फ्रेंड्स, मैं सुमित कश्यप आज आपसे बताने जा रहा हूँ खांसी की एक बहुत ही असरदार दवा एमरॉक्स एलएस के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। दवा के बारे में बताने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, मैं किसी दवा कंपनी का प्रचार नहीं करता हूँ। मैं सिर्फ उन दवाओं के बारे में बताता हूँ जो कि कारगर हैं। तो फ्रेंड्स, ये है एमरॉक्स एलएस, जो कि 2 वेरिएंट में आता है, एक 60 ml और एक 100 ml। 60 ml का दाम है 45 रुपीज़ एंड 100 ml का दाम है 85 रुपीज़। जो ये एमरॉक्स एलएस सिरप है, ये खांसी की सबसे बेहतरीन दवाओं में से एक है। इसमें मिला हुआ है लिवोसल्बुटामॉल सल्फेट, एमरोक्सो हाइड्रोक्लोराइड और गिम्सिन सिरप। अगर आपको बहुत तेज़ खांसी आ रही है या खांसी आने के साथ साथ आपका सांस फूल रहा है, तो उसमें ये बहुत ही बेहतरीन दवा है। इसमें लिवोसल्बुटामॉल 1 mg, एमरोक्सल 30 mg और गुमसुम 50 mg है, और ये लिफॉर्ड कंपनी की दवा है। तो फ्रेंड्स, अगर आप किसी मेडिकल स्टोर पर जाते हैं तो वहाँ ये दवा आपको ज़रूर मिल जाएगी। ये लगभग हर मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध है। फ्रेंड्स, बहुत ही ज़रूरी सूचना, अगर आपको कोई भी दवा लेनी है तो इसका एक्सपायरी डेट ज़रूर देख लें, क्योंकि ये बहुत ही ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। थैंक्स।